बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज इतवार 29 अक्टूबर और आने वाले मज़ीद 8 से 10 रोज़ के दौरान मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा, ताकतवर मगरबी सिलसिलों की नई और कन्फर्म अपडेट के साथ हाज़िर हूँ। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें। ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक आज और आने वाले मज़ीद 2 से 3 रोज़ के दौरान मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में मौसम खुश्क, जबकि बालाई इलाकों में कदरे सर्द रहने का इम्कान। इस दौरान कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों, बालाई खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के जनूब मगरबी इलाकों में कहीं कहीं मतला बरआलूद रहने और इक्का दुक्का मकामात पर बारिश के इम्कानात बन सकते हैं। दीगर इलाकों में मौसम खुश्क रहेगा। अलबत्ता लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में स्मोक की शिदत में इजाफे का इम्कान है। बदलवज़ बारिशों की नई और कन्फर्म रिपोर्ट भी आ चुकी। तफसीलात के मुताबिक नवंबर के पहले और दूसरे हफ्ते के दौरान मगरबी हवाओं के लंबे और ताकतवर सिलसिले मुल्क को मुतासर करेंगे, जिसकी वजह से वक्फे के साथ चारों सूबों में ज़बरदस्त बारिशों का इम्कान। इस दौरान कोयटा समेत बलूचिस्तान, पेशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा के बहुत से इलाकों में तूफ़ानी बारिशें मुतवक्के, जबकि इस्लामाबाद, खिता पटोहार, अटक, चकवाल, झेलम, सरगोदा, जंग, फैसलाबाद, पाकपतन शरीफ और साहिवाल समेत भावनगर, रहीम यार खान समेत पंजाब के बालाई, बस्ती, शुमाल मशरकी और जनूबी इलाकों में भी ज़बरदस्त बारिशें मुतवक्के। इस दौरान सिंध के भी मुख्तलिफ इलाकों में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। हाज़िर होंगे नई रिपोर्ट के साथ। अल्लाह हाफिज़।